ग्लिसरीन तो सोप बनाने वक्त ही निकलता है, तो प्लांट ग्लिसरीन और एनिमल बेस्ड ग्लिसरीन में क्या फ़र्क है? देखो, प्रोसेस तो सेम ही होता है, सपोनिफिकेशन, जिसमें सोप और ग्लिसरीन निकलता है, बस डिफरेंस होता है ऑयल का। अगर आप प्लांट ऑयल जैसे कोकोनट ऑयल, ऑलिव ऑयल, पामोलिन ऑयल, आलमंड ऑयल ये सब यूज़ कर रहे हो तो ग्लिसरीन प्लांट बेस्ड होगा, और अगर आप एनिमल फैट यूज़ कर रहे हो तो हमारा ग्लिसरीन एनिमल बेस्ड होता है। और प्लांट बेस्ड ग्लिसरीन इसीलिए थोड़ा एक्सपेंसिव भी होता है क्योंकि प्लांट ऑयल्स महंगे होते हैं एज़ कम्पेयर टू एनिमल फैट्स। आई होप यू अंडरस्टैंड। ओके, बाय।